अब बात करेंगे मानसून की। हरियाणा में मानसून की पहली बारिश के बाद ही घग्गर नदी उफान पर आ गई और नदी का जलस्तर इतना बढ़ गया कि नाबार्ड के अधिकारियों की कार पानी में बह गई। तो हादसे में नाबार्ड के 2 अधिकारी बाल बाल बच गए। मोरनी हिल्स में यह हादसा हुआ है। आपको बता दें कि कार में सवार नाबार्ड के अधिकारी ऑर्गेनिक फार्मिंग की जानकारी देने मोरनी आए थे। हालांकि गनीमत ये रही कि दोनों अधिकारियों की जान बच गई और जल स्तर जो है पहले मॉनसून में ही हरियाणा का बढ़ गया है। तो घग्गर नदी की ये तस्वीरें आप देख रहे हैं।